चम्मच है, ये बेलना नहीं तवा है, इसको ला ये रखने वाला वो वाला। पानी की बोतल, गिलास है, गिलास, गिलास। जाओ तुम भी जाओ, आगे बनाओ, पिकनिक मना रहे हैं। इधर इसको अंडे बनाने जाना है ज़्यादा। इस्माइली अब क्या कर रही है? हम बना ले यार, घर में पिकनिक मना रहे हैं, पिकनिक में जा रहे हैं, बता। चलो तो हाँ ये वाली अच्छी है। और ये भी हाँ ये वाला कुकर का ढक्कन है, कुकर ही है इसका, ये होगा ये इसको ऐसे और निकालो तुम। अरे मटके तो नहीं निकाले, ला इसको भी निकालो। ये मुझे भी बता। हाँ इसको ये अच्छा पे थे। ये ऐसे ऐसे रास्ता चलने वाला है। ये हो गया इसमें कुछ नहीं है, इसको यहाँ ये क्या है? ये इसमें लगाने वाला है। चम्मच है, ये बेलना नहीं तवा है, इसको ला ये रखने वाला वो वाला। पानी की बोतल, गिलास है, गिलास, गिलास, मटका, वो ला ये चम्मच है, बेलना। इसको बाबूलाल भर, इनको भर दो। अभी और ना चाहिए। रुको पहले इसको घर में सेट कर दे, तो लग रहेगा। किचन में सेट करो। इसको ला पानी पीने वाला। लाओ, मटका यहाँ रहेगा इस जगह पर। चक्की ला, चक्की, चक्की तो इस जगह रहेगा। प्लेट, थाला ये यहाँ रहेगा, पानी पीने वाला गिलास ये रहेगा, गिलास, चलो कुकर, कुकर इसके ऊपर, इसको लाओ। ये खाना रखने वाला ये यहाँ रख दिया। प्लेट छोटी वाली। अच्छा इसको टूटी है, रख दो। रुको, कुकर यहाँ इसके ऊपर नहीं, इसको कुकर को यहाँ रख दिया। इसके लिए गैस में रख दो। नहीं, कुकर को अभी गैस में नहीं रखना, अभी पहले इसको हटाओ, पहले इनको रखा जाए। ये यहाँ रहेगा, चम्मच है। इसी के ऊपर रहेगा। चम्मच, चम्मच, चम्मच इनको यहाँ रखो, प्लेट यहाँ रहेगी। इसको इसको नहीं नहीं, इसको यहाँ रख दिया जाए। गिरा दिया, देखो तुमने। अभी हम समझ लाओ, चम्मच, चम्मच को यहाँ रखो, इन सबको यहाँ रखो।
इसको यहाँ पे इसको ना मिर्चा फ्रिज मिर्चा में आँखों में लग जाएगा। मिर्ची की पेटी हो रही है। उनको रखे रहने दो, उनको नहीं लेना, उसको रखे रहने दो। बाद में ले लेना चाहती हूँ। बबलल इसको भी रख लो अंदर, गंदा हो जाएगा। उसको रख लो अंदर, गंदा हो जाएगा। नहीं होगा, तुम उसको अंदर रख लो। क्या क्या है? अभी इसको अंदर रख दो। चला दे। अब कुकर चाकू नहीं है, चाकू ये है। अब सब्जी को यहाँ रखो, कुकर को सब्जी काटते हैं। कट गई। थाली कहाँ है? थाली ये रख दिया सब्जी काट के। ये सब्जी रखी है, ठीक है। कुकर को पहले वहीं रख दिया। आटा मारना है अभी बाबूलाल, इनको हटाना पड़ेगा। नहीं नहीं पे मारा जाएगा। मारा जाए आटा। आटा तो चल दे। ये है टंकी आटा वाली, भर लिया। सही से लग नहीं रहा। तुमने पता नहीं कैसे बिगाड़ दिया है। फिर क्यों उठा दिया? अभी रुको, सामान तो सही से वो कर दे, दीवार तो सही से बना दे। तुम चुपचाप सब्जी काटो। देखो मेरी मोरी गंदी हो जा रही है। तुम सब्जी काटो उधर बैठ कर। चाकू कहाँ है? ये लो, तो सब्जी काटो। इसमें काटो, इसमें, यहाँ पे, इस जगह। ये लो, इसमें काटो। ये पार्ट वाला है। अरे उसमें ही काटना है। अरे यार, तुम यहाँ बाहर काटो सब्जी, हमें इधर से सही करने दो। काटो जल्दी जल्दी सब्जी। हम बनाएंगे। कट गई। अब दिखाओ प्लेट को। लाओ चाकू, प्लेट सब लाओ। इसको यहाँ रख दो, चाकू को यहाँ ऊपर इसके।